हेलो एवरीवन। जल ही जीवन है। जल को संरक्षित करने का कार्य करें। जल बचेगा तो हम बचेंगे। ऐसा ना हो कि विश्व की आने वाली जो देश की आने वाली पीढ़ियां हैं वो विचार करती रह जाए कि जल एक कल्पनाओं में है। ग्लेशियरों का तेजी से पिघलना पर्यावरण की ओर एक बड़ा संकेत देता है। पर्यावरणविद भी ऐसा मानते हैं। ग्लेशियरों का ज़्यादा पिघलना सही नहीं है। उन्हें बचाने के उपाय, पर्यावरण को बचाने के उपाय, लोगों को जागरूक करने की यहाँ सबसे ज़्यादा आवश्यकता है। विचार कीजिएगा। राधे कृष्ण।